बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों, आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम आ गए, हमारे बहुत ही प्यारे और अच्छे दोस्त हैं, एक उन्होंने डेयरी फार्म बनाया हुआ है वहाँ पे। तो आज आपको दिखाते हैं डेयरी फार्म। ये इन्होंने जो भी है गाय रखी हुई हैं और बहुत कुछ परिंदे रखे हुए हैं। तो आपको दिखाते हैं डेयरी फार्म। तो दोस्तों, ये हैं हमारे बहुत ही प्यारे दोस्त मलिक दाऊद साहब। इन्होंने ये डेयरी फार्म बनाया हुआ है, बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही अच्छे हमारे दोस्त हैं। तो आइए दोस्तों, अंदर चलकर आपको मलिक दाऊद साहब का डेयरी फार्म दिखाते हैं। इनके पास क्या क्या है और कैसे इन्होंने सेटिंग की हुई है, कैसे इन्होंने सारा माल मवेशी रखे हुए हैं, बनाया हुआ है। ये छोटी बच्चियां जो हैं ये इस साइड पे अलहदा रखी हुई हैं। ये सारी वलैती नस्ल की बच्चियां हैं। ये इनके पीने के लिए पानी रखा हुआ है। ये वलैती और जर्सी नस्ल की गाय है। ये जो बड़ी गाय हैं ये अलहदा हैं और जो छोटी बच्चियां हैं वो अलहदा हैं। ये पीछे शेड बना हुआ है, बारिश हो या सर्दियों में या रात को ये अंदर होती हैं शेड में। ये जर्सी नस्ल का बैल रखा हुआ है। तो दोस्तों, ये इन्होंने फ्रीजर नस्ल का बैल रखा हुआ है। ये इन्होंने अपने गाय वगैरह के लिए रखा हुआ है। फ्रीजर नस्ल का माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त और प्यारा बैल है, अपने डेरे पे ही रखा हुआ है। ये तितरियाँ रखी हुई हैं इन्होंने जी। ये छोटी बतखें हैं, डक, इसका भी ये पेड़ है। ये तितरियाँ देखें जी। ये एक छोटा सा बछड़ा है देसी। इनके पास ज़्यादा जो है वो जर्सी और वलैती है। 8 गाय। जितने भी परिंदे या गाय इन्होंने रखी हुई हैं ये सारी ओपन है, खुली रखी हुई हैं। ये वाड़ा बनाया हुआ है, इसके अंदर है। ये असील मुर्गा है। ये छोटे फैंसी मुर्गे का पेड़ है। एक असील मुर्गी है।
यहाँ पे जी चारा काटते हैं, चारा काटने वाली मशीन है। ये भी चारा काट के सब गाय और जानवरों को डालेंगे। क्या नाम है भाई आपका? जी मोहम्मद रमज़ान। मोहम्मद रमज़ान जी यहाँ पे काम करते हैं। ये देखें, ये सारा देसी चारा डालते हैं, कोई सैलेज वगैरह नहीं डालते। बिल्कुल प्योर देसी अपना तैयार किया हुआ चारा डालते हैं। सैलेज या कोई और चीज़ नहीं डालते इनको। माशाल्लाह जी, बहुत ही प्यारी और ख़ूबसूरत गाय है। ये रमज़ान भाई इधर ये देखें चारा डाल रहे हैं, बहुत ही मेहनती और ईमानदार हैं, मेहनत और लगन के साथ काम करते हैं। ये देखें जी, ये पहले चारा इन्होंने मशीन के ऊपर काटा है, फिर अभी ये डाल रहे हैं। ये जी मोहम्मद रमज़ान साहब है, यहाँ पे काम करते हैं। ये सारे जितना भी इन्होंने रखी हुई हैं गाय, इनकी देखभाल और इनको दूध निकालना सारा काम ये भाई करते हैं। तो आपके पास कितनी गाय है? सर गाय 3 गाय। अच्छा, 3 गाय है। तो ये सब दूध देती हैं या इनमें से कोई ये है जो दूध अभी नहीं देती? नहीं, इसमें 5 दूध देती हैं। अच्छा, बाकी तैयार है। बाकी तैयार है। ये सब जर्सी नस्ल की हैं? नहीं, ये मिक्स है। मिक्स है। जर्सी फ्रीजियन, उसके बाद सारी मिक्स हैं। इसको सहीवाल जी। और ये जो आपके पास बैल है, ये कौन ये सा बैल है? ये मतलब फ्रीजियन है। फ्रीजन है जी। इसकी अच्छी ब्रीड है, ये गाय के लिए रखे। अच्छा। और ये जो छोटी बच्ची वो हैं? छोटे बच्चे हैं, वो मतलब तैयार हो रहे हैं, अभी तैयार हो रही हैं। जी। माशाल्लाह। तो दूध कितना आपको हो जाता है? दूध हो जाता है 28 किलो 28 3 किलो एक टाइम का। अच्छा, तो ये कितने की मिल जाती है एक गाय? जी सर, मुख्तलिफ रेट है। मुख्तलिफ रेट है जी। आपके पास? जो अच्छे से अच्छी है उसका क्या रेट होगा? कोई अच्छी से अच्छी है सर, मसद ये उनखली है, ये सबसे अच्छी है। अच्छा। ये इसका 3-3.5 लाख रुपए इसकी डिमांड है। माशाल्लाह जी। ये अभी तैयार है और मसद। अच्छा जी। उसके बाद 1,70,000 1 लाख मसद 1.5 लाख रुपए। 1.5 तो सिर गोंदी 3.5 लाख रुपए था। माशाल्लाह जी। ये छोटी बच्चियाँ जो हैं, ये अपनी तैयार की हुई हैं? आपने तैयार की जी। ये भी आपने तैयार की हुई हैं ये सब। अच्छा जी। इसकी ख़रीद कोई नहीं है, बाहर से ख़रीदनी नहीं। अच्छा, सारी इधर ही घर की है। तो और ये जो छोटे परिंदे, कबूतर, मुर्गे, ये भी सारे अपने ही है सब। इधर ही बच्चे मशीन रखी हुई है, उनसे निकालते हैं। अच्छा, माशाल्लाह। अरे बहुत मेहरबानी, शुक्रिया, थैंक यू, बहुत मेहरबानी। माशाल्लाह जी, भाई के पास बहुत अच्छी और बहुत प्यारी गाय है, बैल है और बहुत से परिंदे भी रखे हुए हैं। और माशाल्लाह अल्लाह ताला इनको नसीब करे। बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही प्यारे जानवर हैं। तो सब दोस्तों का शुक्रिया जिन्होंने मेरी वीडियो को देखा, लाइक किया और शेयर किया। कोशिश किया करें कि सारी वीडियो को देखा करें। और जो अभी भाई ने रेट वगैरह बताए हैं, ये सिर्फ वैसे बताए हैं, न बेचने के लिए नहीं है, इन्होंने ख़ुद रखी हुई हैं। तो किसी किस्म का भी कोई ऐसा लेन देन के लिए इन्होंने नहीं रखी हुई। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। बहुत शुक्रिया, मेहरबानी। अल्लाह।